उत्तर प्रदेश के आगरा से है, जहां पर एक घर के अंदर एक फ्रिज, फ्रिज के अंदर डीप फ्रीजर के अंदर जो है एक लिंग बन गया, यानी शिवलिंग बन गया, जिसको लेकर लोग ये यकीन करने लगे कि भगवान के घर देर है अंधेर नहीं, भगवान की चमत्कार है, जिसकी वजह से लिंग स्वयं जो है घर के अंदर आ गया। उसके बाद लोग आने लगे, पूजा पाठ करने लगे। बहुत अच्छी बात है, अकीदतमंद लोग आते हैं, पूजा करते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो है भगवान के लिए वहां पर जो है आपको चढ़ावा मत कीजिए, यानी सोना चांदी पैसे मत डालिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर ही अयोध्या में जो है राम मंदिर में जो है बहुत बड़ा चंदे का घोटाला हुआ था। यहाँ पर घोटाला मत करवाइए, आप जो है पूजा कर लीजिए, चले जाइए, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि कुदरत की तरफ से यानी भगवान की तरफ से जो है लिंक वहां पर आया है।